हाय फ्रेंड्स, मैं आपका भाई रोहिणी सिद्ध मोटर से निरंतर भार्गव। सब भाइयों को पहले तो दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं मेरी तरफ से। जी फ्रेंड, ये है होंडा की होंडा अमेज। इस गाड़ी के अंदर लेफ्ट साइड में आवाज़ है, तो आइए हम देखते हैं इसके अंदर क्या आवाज़ है। इस गाड़ी को हमने भी अभी कट के चेक करके, तो इसका सस्पेंशन अभी करवाया था इन्होंने कहीं। तो ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स, इसका चिमटा इसका कटा हुआ है। अभी खुलवाते हैं, खोल के आपको मैं दिखाता हूँ क्या है। ठीक है फ्रेंड्स, ये है होंडा अमेज, होंडा की। खोलो भाई, खोलो इसका चिमटा खोलो। ये फ्रेंड्स देख सकते हो आप, ये चिमटा है इसका आरम। ये आप इधर से आपको अगर नज़र आ रहा होगा तो देख सकते हो, कटा हुआ है, खोला है अभी हमने इसका। तो इसके जंपिंग राइड के बुश वगैरह तो ठीक है, और अभी इसके अगर बैरिंग वैसे ठीक है, लेकिन कस्टमर अगर कहेगा तभी भी सही है। इसके देख सकते हो आप, बिल्कुल साफ़ है। अगर इस पैड भी इसके ठीक है, अगर कहेगा तो डालेंगे बैरिंग, नहीं तो अगर नहीं कहेगा तो नहीं डालेंगे। लेकिन फ़िलहाल में भी बैरिंग भी ठीक है। चिमटा इसका ख़त्म है, तो चिमटा हम, और गाड़ी में लेफ़्ट साइड से बहुत ज़्यादा आवाज़ है, तो इसको चिमटे को खोल रहे हैं। तो खोल के मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स। खोलो भाई। ये देख सकते हो फ्रेंड्स आप, इसका चिमटा खोल रहे हैं। ये हमारे लड़के हैं। शकल दिखा दे। तुम्हें फेमस कर देता हूँ यार। और हम खोल के दिखाते हैं फ्रेंड्स क्या है। ये गाड़ी है, एक गाड़ी आगे भी खड़ी है, काम है इसके अंदर। लीकेज उकेज है काफ़ी। एक्सल सब खोल रखा है, इसका चैम्बर तेल ताल सब निकाल रखे हैं। तो इसको तो बाद में देखेंगे, लेकिन पहले ये कस्टमर जाना था कहीं, तो ये वीडियो हम बनाते हैं। और भाई जी, सभी भाइयों को मेरी तरफ से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। तो अभी चिमटा खोलता हूँ, आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये हमने इसका चिमटा खोल लिया है। ये देख सकते हो आप, इसका चिमटा ये रहा। इसके देखो ये बुश हैं, बुश तो ठीक है इसके, ये वाला भी बुश ठीक है। मगर ये जो गोली है ना हमारी, ये देख रहे हो, ये गोली इसकी हमारी कट चुकी है। तो ये इस गाड़ी के अंदर इसकी आवाज़ थी, ये आवाज़ भी आपको आ रही होगी। तो अब इसका चिमटा दूसरा डालते हैं, डाल के मैं आपको दिखाता हूँ। इसके अंदर आवाज़ थी, है दूसरा डाल के फिर आपको मैं बनाता हूँ वीडियो से। ठीक है ये फ्रेंड्स, इसके अंदर हमने इसका हब भी खोल लिया है, बैरिंग डालेंगे इसके। चिमटा भी खोल लिया, सामान अभी मंगा रहे हैं। ये आप देख सकते हो, एक्सल चिमटा लगता है, ये शॉकर है इसका। ये इसका हब है, देख सकते हो आप। तो इसको हम, ये इसमें अभी इस वाले में तो बहुत हल्की आवाज़ है, तो अभी हम राइट का खोल रहे हैं, राइट का भी खोल रहे हैं चिमटा, और वो एक्सल भी खोल रहे हैं। तो मैं दिखाता हूँ आपको। राइट में आवाज़ है, पीछे के इसके नहीं डाले थे हमने भी, मतलब कुछ टाइम पहले, 2 महीने पहले ही। तो पीछे के तो ओके हैं, आगे आवाज़ थी। तो अभी ये भी खोल के आइए चेक करते हैं डिटेल में बात पूरी। इसी तरह खोल दिया है, देख सकते हो आप, आवाज़ आ रही होगी आपको। ख़त्म है ये चिमटा, इसका भी हब खोला है। तो ये हमने इसका हब खोल दिया, ये दूसरा भी देख सकते हो आप। मतलब ज़्यादा आवाज़ नहीं है, हल्की आवाज़ है, लेकिन कस्टमर कह रहा है कि आप चेंज करा दीजिए ताकि गूंज, क्योंकि ये इस वक्त खाली है, ये इस वक्त खाली है। जब गाड़ी का लोड पड़ता है तो जब ये जाके आवाज़ करता है, हल्की है, मतलब 100 में से 40% आवाज़ है। आपको ऐसे पता नहीं आ रही है नहीं आ रही है, देखो आ रही है, शायद आपको नहीं आ रही होगी। तो इसके बैरिंग ठोकते हैं फ्रेंड्स, ठुकवा के लाते हैं, प्रेस पे ठुकते हैं ताकि, ठीक है, चिमटे डालते हैं। इधर का भी चिमटा चेंज करते हैं। ये चिमटा खोल रहे लड़के, तो मैं सामान आता है तो मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, आए फ्रेंड्स, देखो ये इसके चिमटे हैं, ये न्यू डाल दिए, जेन्युइन इम्पोर्टेड है। जेन्युइन तो खैर नहीं है, क्योंकि जेन्युइन इसका मिल नहीं रहा सामान। तो ये इम्पोर्टेड चिमटे डाल दिए हैं इसके लेफ़्ट का। ये इसका राइट का चिमटा न्यू डाल दिया है, तकरीबन ये भी ठीक चलते हैं। ये इसके पुराने बैरिंग है, आवाज़ कर रहे थे जो, आ रही है आवाज़ आपको, ये आवाज़ है इसके अंदर। ये हमने इसकी न्यू
न्यू बेरिंग डलवा दिए। ये दूसरा है, ये न्यू बेरिंग हमने डलवा दिए हैं। तो आइए इसको फिट करते हैं। फिट करते हैं। हमारी गाड़ी के अंदर यही फॉल्ट था, फिट करते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, फिट करो भाई इसे। हाय फ्रेंड्स, देखिए ये हमने गाड़ी कंप्लीट कर दी है। अभी गाड़ी की हम ट्राई मारते हैं। बाकी हमारी गाड़ी अब ओके है, जैसे टायर लग गया है, हमारी गाड़ी ओके है अभी। तो देवेंद्र भाई की तरफ से आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोगों को ऐसे प्यार मिलता रहे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाय फ्रेंड्स, ये हमारी गाड़ी, मैंने आपको कहा था होंडा मेज का सस्पेंशन में आवाज़ थी, उसका आर्म और बेरिंग डाले। हमारी गाड़ी ये देख सकते हो आप, स्मूथनेस हो गई है। अब ये आप देख सकते हो गाड़ी चल रही है। हमारी गाड़ी बिल्कुल मतलब साउंडलेस हो गई है। चिमटे, आर्म, बेरिंग जो हमने काम किया है। तो फ्रेंड्स, हमारी गाड़ी बिल्कुल सेट हो गई। गड्ढा उड्ढा खुदा के देख लिया। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो के साथ। तो भाई प्लीज़ इस चैनल को सबसे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। कुछ गलतियाँ हो तो उसे बताएं, ताकि हम उसे सुधारने की कोशिश करें पूरी। ठीक है भाई, जय हिंद।